हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप सभी के लिए दो ऐसी रेसिपीज लाई हूँ जो कि इस पेंडेमिक में आपके बहुत काम आने वाली है। और वो हैं दादी नानी के दो नुस्खे खांसी और कफ के लिए, जो मैं पर्टिकुलरली प्रेफर करती हूँ। और ये दो जो रेसिपीज हैं वो गुड़ से बनती हैं, जागरी से बनती हैं। और जैसे कि हमको पता है कि जैगरी बहुत ही बेनिफिशियल होती है अपने लिए अगर लिमिट में खाई जाए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द रेसिपीज। तो कूपा बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में 1 चम्मच घी ले लेंगे। उसके बाद 1 चम्मच हल्दी, और फिर हम इसमें जिंजर पाउडर ऐड करेंगे। अगर हमारे पास जिंजर पाउडर नहीं है तो हम अदरक को भी किस के डाल सकते हैं, बट जिंजर पाउडर जो है वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है जब हम बात करें कि खांसी के लिए। ठीक है, तो अभी हम इसमें गुड़ को भी क्रश करके डाल लेते हैं। मेरी मम्मा मेरी हेल्प कर रही है इसमें, तो हम अच्छे से क्रश करके उसको डाल लेंगे। और हमने अभी तक स्टोव ऑन नहीं किया है, वी आर सिंपली पुटिंग ऑल द इंग्रेडिएंट्स। और थोड़ा सा कम अगर लगता है तो हम थोड़ा सा और उसमें ऐड कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू आवर जैगरी। अब हम ऑन करके एकदम सिम पे रखना है और सिर्फ उसे धीरे धीरे मिक्स करना है, जिससे कि जैगरी मेल्ट होना शुरू हो जाए। इसे बिल्कुल भी तेज आंच में नहीं करना है, सिर्फ उसे धीरे धीरे मिक्स करते जाना है। जैसे ही वो मेल्ट होगा, धीरे धीरे सारे इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे में मिलना शुरू हो जाएंगे। आंच बिल्कुल सिम पे रखना है, नहीं तो ये एकदम बॉईल हो जाएगा और बाद में जाकर कड़क हो जाएगा। तो एकदम सिम पे रख के सारे इंग्रेडिएंट्स है, जो हमारा हल्दी है, हमारा जिंजर पाउडर है, घी है, गुड़ है, वो सारा जो है वो मिक्स होना जरूरी है। अब देख सकते हो कि ये सूखे से धीरे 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 करके मेल्ट हो रहा है और गीला हो रहा है। तो लो वॉल्यूम पे हम इसको सेक रहे हैं काइंड ऑफ। ये देखिए, अब ये एकदम मिक्स होने लग गया है, मेल्ट हो गया है, मेल्ट होना शुरू हो गया है। पेस्ट काइंड ऑफ कंसिस्टेंसी होगी इसकी। ठीक है, और जैसे ही वो पेस्ट बनने लगे, जैसे ही सारा मेल्ट हो गया, गुड़ बहुत जल्दी गर्म होता है, तो मम्मा ने इसको साइड में निकाल के थोड़ा फेंटा है। बस ये ऑलमोस्ट रेडी है। स्टोव बंद कर दो, मिक्स कर लीजिए इसको। बहुत गर्म होता है ये, तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें कितनी क्वांटिटी में खाना है, इतना जो है वो 3-4 लोग आराम से खा सकते हैं। इतना क्वांटिटी हमें लेना है जब हमको खांसी हो तो। और अब है गुड़ से बनने वाला काढ़ा। सो लेट्स स्टार्ट। हम पैन को गरम कर लेते हैं पहले। अब इसमें हम 1 कप वाटर ऐड कर देंगे, जितना भी हमें पीना है। उसके बाद मैं इसमें गुड़ डाल दूंगी, जिसे हम बोलते हैं जागरी, और ये बहुत ही गर्म होता है नेचर। फिर हमने तुलसी लीव्स डाल दिए हैं। इट ऑल्सो एक्ट्स एज एन एंटीऑक्सीडेंट। अब इन दोनों को बॉईल कर देंगे और पिसा हुआ जिंजर डाल देंगे। बॉईल करेंगे। इसमें मैंने काली मिर्च भी डाल दी है थोड़ी सी। हम इसमें लौंग भी ऐड कर सकते हैं इसको थोड़ा और गर्म बनाने के लिए। इसको अच्छे से हम एटलीस्ट 5 to 10 मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। जब तक सारा तुलसी अदरक सबका जो टेस्ट है वो अच्छे से पानी में मिक्स नहीं हो जाता। अब इसको हमने अच्छे से बॉईल कर लिया है, बंद कर देंगे स्टोव और इसको अच्छे से मिक्स करके जो आपका कप है उसमें छान लेंगे।
और हमारा जो होममेड काढ़ा है बिल्कुल रेडी है, एकदम गरम गरम। Of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. सो वी आर डन विद द रेसिपीज। पहली कूपा और दूसरी काढ़ा। तो जो कूपा होता है वो कफ को बाहर निकालने में बहुत हेल्पफुल होता है। इट्स वेरी वेरी बेस्ट बेनिफिशियल। उसके बाद पानी नहीं पीना है फॉर श्योर। और आई होप कि ये वीडियो डेफिनेटली आपको हेल्प करेगा। और या थैंक यू सो मच। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। Spread love.